जो इस पक्षी को लाइक करेगा उसका किस्मत बदलेगा, उसकी नौकरी लग जाएगी। बस कमेंट में लिखे हरिओम। ये जो पक्षी आप देख रहे हैं ये कोई साधारण पक्षी नहीं है। यह एक अद्भुत चिड़िया है। जिसने भी इसको देखा उसकी किस्मत पलट गई। उसकी सरकारी नौकरी लग गई, उसकी शादी ब्याह हो गए। आप बस कमेंट में लिखें हरिओम और अपनी किस्मत को पलटें और पक्षी को देखकर अपनी सरकारी नौकरी पक्की करें और चैनल को